हमारी जिंदगी मांग लेते, हम आपको खुशी खुशी दे देते, पर आपने तो हमसे हमारा गुरूर छीन लिया। Hey you guys! No over into intros. Let's directly get on with the video. Yeah. So today I want to talk about people who make weird sounds or just about things, noises. They annoy me basically. कुछ लोग ना चाय पीते हैं बड़े मजे लेकर. सीरियसली जॉनी सिंस को पीछे छोड़ देना तुम सालों में. नहीं कुछ भी पी कर ना ऐसे पी कर के आवाज़ निकालना ज़रूरी नहीं है.